जी टॉप लोड वॉशिंग मशीन मॉडल T1103 तो पावर दबाते हैं, स्पिन करते हैं, स्टार्ट करते हैं। कल हमने आपको दिखाया था ड्रेन मोटर खड़खड़ आवाज़ कर रहा था DA। आज हमने लाया है ड्रेन मोटर। ड्रेन मोटर ऑपरेट नहीं हुआ। ये है ड्रेन मोटर LG का, जो हम इसको लगाने वाले हैं। इस तरह से आवाज़ कर रहा है ड्रेन मोटर। अभी हम चेंज करेंगे इसको। हमने इसका अभी DA चेंज कर दिया है। हम चालू करेंगे इसको, पावर दबाएंगे, स्पिन दबाएंगे, स्टार्ट करेंगे। कल हमने आपको दिखाया तो इसमें DA का आवाज़ आ रहा था कट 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 इस तरह से। अभी हमने चेंज किया है आज DA लेके। इसका ड्रेन हो रहा है, पाइप फटा हुआ है। स्पिन चालू हो गया। स्पिन हो रहा है। तो आपने देखा इसमें इसका प्रॉब्लम था DA ड्रेन वाल्व, इसकी वजह से खड़खड़ खड़खड़ आवाज़ कर रहा था। किसी ने मुझे कमेंट्स में किया था कि गियर बॉक्स का लीवर ख़राब था। ये ड्रेन मोटर का प्रॉब्लम था, गियर बॉक्स का लीवर का प्रॉब्लम नहीं था। कमेंट्स किया इसके थैंक यू, फिर भी अच्छा लगा। आपने देखा अभी मशीन ओके हो चुका है। अगर आपको अच्छा लगा मेरा वीडियो तो आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। देखने के लिए गॉड ब्लेस यू।